जैसे कि दोस्तों आप लोगों को मालूम है कि अपने CS रैंक मैच जब हम खेलते हैं तो वहाँ पर आपको एक साउंड इफेक्ट सुनाई देता है मेल वर्जन में, जहाँ पर लिखता है फर्स्ट फ्लाइट, डबल किल, जो कि मतलब ऐसे अपने आप मतलब एक वॉइस आवाज़ देता है। तो यहाँ पर OB29 के अपडेट के बाद आपको इस टाइप का कुछ साउंड इफेक्ट देखने को मिलेगा। Double kill. Triple kill. तो जैसे कि आपने देखा किस टाइप का साउंड इफेक्ट है, एकदम फीमेल वर्जन में इस बार डाल दिया गया है। फर्स्ट फ्लाइट, डबल मतलब किल, ऐसे मतलब जैसे मैं बता रहा हूँ सेम वैसे ही बोलेगा, बट जो बोलने का तरीका है वो है फीमेल वर्जन में। तो आपको जल्दी OB29 के अपडेट में CS रैंक मैच में आपको इस टाइप का इफेक्ट देखने को मिलेगा और मेरे ख्याल से ठीक भी लग रहा है इस वर्जन में और काफ़ी मज़ा आएगा। ठीक है, और थोड़ा सा लुक दे दिया है, जैसे डबल किल होगा सब कुछ होगा वो सब एक शो होगा अजीब सा। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ बना रखा है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वाला अपडेट ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया तो एक लाइक तो बनता है मेरे दोस्त।